औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. Nasir Khan is here from Al Madina Institute of Medical Sciences पेशावर. आज का हमारा टॉपिक है थर्ड सेमेस्टर स्टूडेंट के लिए एक नया डिजीज़ वूपिंग कफ. ये भी इन्फेक्टिव डिजीज़ है. वूपिंग कफ जो है, फर्स्ट ऑफ ऑल उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको समझाऊं. इन्फेक्शियस डिजीज़ है, कंटीजियस. इसमें ज़्यादातर रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम इन्वॉल्व होता है. उसके जिस तरह हमने कल इसके प्रोटोकॉल के साथ एक डिजीज़ पढ़ा था मीज़ल, उसी प्रोटोकॉल के साथ साथ आज हम वूपिंग कफ जो है वो पढ़ेंगे. तो वूपिंग कफ की इंट्रोडक्शन क्या है? वूपिंग कफ, इंट्रोडक्शन ऑफ वूपिंग कफ. Whooping cough is a highly contagious bacterial disease. Whooping cough क्या होता है? ये बैक्टीरिया से कास होता है. ये बैक्टीरिया कास करता है. मोस्टली इन्वॉल्व इन अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट या रेस्पिरेटरी सिस्टम. इसमें जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम ये इन्वॉल्व होता है. और इसकी जो एटियोलॉजी है, जो काजेगेटिव एजेंट है, जो ऑर्गेनिज्म है, वो है बार्डेटिला परटोसिस. बार्डेटिला परटोसिस ये एक बैक्टीरिया है और मोस्ट कॉमनली इन्वॉल्व होता है जो वूपिंग कफ में अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्वॉल्व होता है. तो उस बैक्टीरिया की वजह से वूपिंग कफ काज होता है. अब इसके जो ट्रांसमिशन है कि किस तरह ये ट्रांसफर होता है एक इन्फेक्टेड पर्सन से एक हेल्दी पर्सन को, तो इसकी जो ट्रांसमिशन है वो थ्रू बाय ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, कपिंग, स्नीजिंग, एक्सहेलेशन, इनहेलेशन की वजह से वो ट्रांसमिट होता है एक हेल्दी पर्सन से अफेक्टेड पर्सन को, अफेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन को. इस तरह इसकी ट्रांसमिशन होती है. इसकी जो इंसिडेंस या रेट है या जो एज है, कौन से एज में ये प्रॉबेबली इन्वॉल्व होता है, मोस्टली इन्वॉल्व होता है. ये ज़्यादातर स्कूल गोइंग चिल्ड्रन में ज़्यादा इसकी इन्वॉल्वमेंट वूपिंग कफ जो है ज़्यादातर चिल्ड्रन इफेक्ट करता है. मोस्टली एट द एज ऑफ 5 ईयर. 5 ईयर जो है वो उसमें कॉमन होता है. अंडर 5 ईयर 90% केसेस में वो अंडर 5 ईयर बच्चों में वो कॉमन होता है. तो ये इसकी इंसिडेंस रेट थी. इसकी क्लिनिकल फीचर क्या है? क्लिनिकल फीचर ऑफ वूपिंग कफ या साइन सिम्टम या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन. वूपिंग कफ की जो साइन सिम्टम है या क्लिनिकल फीचर है वो हमने डिवाइड किया है 3 स्टेजेस में. कौन से 3 स्टेजेस में हमने वूपिंग कफ के क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन डिवाइड किया है. नंबर फर्स्ट केटल स्टेज. नंबर फर्स्ट क्या है? केटल स्टेज में अलग साइन सिम्टम होती है. नंबर सेकंड पैराक्सिस्मल स्टेज. नंबर थर्ड कन्वल्सेंट स्टेज. ये 3 स्टेजेस हैं और प्रोबेबली ये इन्वॉल्व होता है वूपिंग कफ में. क्लिनिकल फीचर में इसकी डिवीजन जो है उस तरह हमने किया है. अब केटल स्टेज का अलग साइन सिम्टम है. उसमें केटल स्टेज में ऑनसेट ऑफ कोराइजा होती है, रनी नोज. केटल स्टेज में जो वूपिंग कफ स्टार्ट होती है तो उसमें, और ये प्रोबेबली अप टू 1 वीक या अप टू 10 डेज, 1 वीक से लेकर 2 वीक तक, बट प्रोबेबली 10 डेज तक ये स्टेज होती है. और इसमें कोराइजा होती है, रनी नोज, स्नीजिंग होता है पेशेंट को, लो ग्रेड फीवर होता है इसमें, और अनप्रोडक्टिव कफ, मीन ड्राई कफ होता है. इसमें प्रोडक्टिव नहीं होता क्योंकि अपर पार्ट इन्वॉल्व होता है. तो केटल स्टेज में तो उसमें अनप्रोडक्टिव कफ जो है वो कॉमन होता है. इसकी ड्यूरेशन मैंने आप लोग को बताया कि 1 to 2 वीक्स या अप टू 10 डेज जो है इसकी ड्यूरेशन है केटल स्टेज की. तो ये केटल स्टेज था. इसके बाद जो है वो है पैराक्सिस्मल स्टेज.
पैराक्सिस्मल स्टेज ये भी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है केटल स्टेज से। पैराक्सिस्मल असल की योफेट्स जो है वो इन्वॉल्व होता है, ज़्यादातर कब्ज जो पेशेंट करता है वो इतना डीप होता है कि इसमें ऊप सा निकल आ जाता है। वो बॉर्गिंग डॉग जिस तरह होती है, बॉर्गिंग जो डॉग नहीं होता वो जिस तरह बॉर्गिंग करता है उसी तरह वो एक आवाज़ निकल जाता है लंग से, तो उसको हम ऊपिंग, इसलिए उसको नाम दिया गया है ऊपिंग कफ। इस इन्फेक्शन को बार्डेटिला पर्टोसिस इन्फेक्शन भी कहा जाता है। तो पैराक्सिस्मल स्टेज में सीवियर कफ, और ये कफ जो पैराक्सिस्मल स्टेज में होता है मोस्ट प्रोबेबली ये नाइट के टाइम में होता है, रात के वक्त ज़्यादातर होता है। लॉन्ग इंस्पायरेटरी एफर्ट, इसमें जो इंस्पायरेशन होता है वो लॉन्ग होता है और इसमें लास्ट में एक साउंड निकलता है, उसको हम ऊप कहते हैं, वो ऊप एंड विद वोमिटिंग। और जब ऊप निकल जाता है तो उसी के साथ पेशेंट को वोमिटिंग भी आ जाता है। तो और इससे पेशेंट क्या होता है, इससे ज़्यादातर नाइट के टाइम में पेशेंट फिर साइनोस रहता है, साइनोसिस, इसमें साइनोसिस भी होता है। और इसकी ड्यूरेशन जो है ये 2 to 4 वीक्स तक ये होता है, 2 to 4 वीक, 2 हफ्तों से लेकर 4 हफ्तों तक इसका ड्यूरेशन है। इसके बाद जो 3rd नंबर स्टेज है कन्वल्सन, कन्वल्सन स्टेज में या कन्वल्सन पीरियड में ग्रेजुअली रिकवरी होता है, इवन अप टू 6 मंथ तक ये स्टेज जो है कंटिन्यू रहता है। बट इसमें पेशेंट फ्रीक्वेंटली इसकी जो साइन सिम्टम होते हैं वो डिक्रीज होते जा रहे हैं और कन्वल्सन स्टेज में वो दोबारा पेशेंट ग्रेजुअली रिकवर होता है इस कफ से। तो ये था क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। मेरे ख्याल में आज के लिए इतना ही काफ़ी है। और इसके बाद जो इसकी इन्वेस्टिगेशन है, कॉम्प्लिकेशन मैनेजमेंट, इंशाल्लाह वो कल हम पढ़ेंगे। कल तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह पाक, वस्सलाम।